अचानक से ये बड़ा पहाड़ अपने मुंह से ढेर सारा तेल उगलने लग जाता है। वो बहुत खुश लग रहा था, जैसे अपनी दौलत सबको दिखा रहा हो। बाकी दो बड़े पहाड़ ये देखकर ताली बजाने लगे, जिसके बाद दूसरा पहाड़ भी मुस्कुराया और अपने मुंह से सोना बिखेरने लगा। फिर उसने अपने सिर पर सोने का ताज रखा और अपने सोने के दांतों को छूने लगा। तीसरे पहाड़ ने भी अपना मुंह खोला और उसमें से गर्म लावा निकालने लगा। वो भी अपनी ताकत का दिखावा कर रहा था, लेकिन कोने में एक छोटा टीला भी खड़ा था जो इन्हें देखकर तालियां बजा रहा था। पर तभी तीनों बड़े पहाड़ उसकी ओर देखने लगे, जिससे छोटा टीला सोचने लगा कि मेरे अंदर क्या है। तभी उसने अपने मुंह में हाथ डाला और एक छोटी सी गेंद बाहर निकाली। उसे देखकर एक बड़ा पहाड़ एक्साइटमेंट में आगे बढ़ा और उसने वो गेंद उठा ली, लेकिन उसे कुछ खास नहीं लगा, इसलिए वो जोर से हंस पड़ा और गेंद को आराम से वापस उसके पास फेंक दिया। बड़े पहाड़ों के मजाक उड़ाने से छोटा टीला बहुत उदास हो जाता है। उसे लगा गेंद की वजह से सब उसका मजाक बना रहे हैं, इसलिए शर्म के मारे उसने गेंद को दूर फेंक दिया। उधर तीनों बड़े पहाड़ आपस में चुपचाप एक योजना बना रहे थे। उन्होंने आसमान से बादलों को बुलाया और उनसे बड़ा काला घेरा बनाकर तेज बारिश शुरू कर दी, जिसके बाद बड़े पहाड़ों ने वो काला बादल छोटे टीले के ऊपर रख दिया। असल में वो लोग छोटे टीले का मजाक बना रहे थे, क्योंकि वो गरीब था। लेकिन रात होते ही शरारती पहाड़ थककर सो गए, लेकिन छोटा टीला बारिश में भीगता रहा। वो सोचता रहा कि एक दिन मैं भी बड़ा पहाड़ बनूंगा और सबकी दौलत ले लूंगा। मगर काफी टाइम के बाद भी उसका सपना पूरा नहीं हुआ। लेकिन वो हिम्मत नहीं हारा और हर वक्त अपने सपने के बारे में सोचता रहता। लेकिन तभी बारिश का पानी बहते हुए उसकी गेंद के पास चला गया और जैसे ही उसने छोटी गेंद को उठाया, तभी गेंद से एक मधुर सुर निकलने लगी, जिससे छोटा टीला बहुत खुश हो गया और वो उसी सुर में संगीत बजाने लगा। उसने गेंद को देखा और समझ गया कि यही उसकी सबसे अच्छी दोस्त है, इसलिए उसने गेंद को फिर से अपनी गोद में रख लिया। कुछ ही देर में काले बादल छूट गए और एक छोटा सफेद बादल बन गया। और जब छोटा टीला जागा तो उसने अपनी गेंद को ढूंढा, लेकिन गेंद गायब थी। तभी अचानक एक गुच्छा उसके मुंह से निकल आया। डर कर छोटे टीले ने जल्दी से मुंह बंद कर लिया, लेकिन फिर भी बड़े पहाड़ उसका मजाक उड़ाते रहे। अचानक बहुत सारी गेंदें आईं और उन्होंने बड़े पहाड़ों को ढक लिया। तभी एक गिलहरी छोटे टीले के पास आई और तीनों बड़े पहाड़ों को डांटा। उसने गेंद को छोटे टीले को वापस दे दिया और चली गई। छोटा टीला उस दिशा में देखता रहा जहाँ गिलहरी गई थी। वो मुस्कुरा दिया। उसके ऊपर एक बड़ा पेड़ खड़ा था। वो पेड़ इतना विशाल था कि लगभग पूरा आसमान भर गया था। पूरे आसमान में बस वही पेड़ नजर आ रहा था। तब पता चला कि जो गेंद छोटे पहाड़ ने निगल ली थी, वो असल में पाइन के पेड़ का बीज था। बारिश के पानी से वो बड़ा हो गया और अब वो तीनों बड़े पहाड़ों से भी ऊंचा पेड़ बन गया था। बेशक बड़े पहाड़ अमीर थे और छोटा टीला गरीब था, लेकिन कभी भी खुद से हार नहीं मानी, क्योंकि एक दिन वही छोटा टीला भी एक विशाल पेड़ बन गया।